अज अस मौजूद हाँ कनेली मलोट मठवाले। इत्थे एक लेतरी है, अज सुई लेतरी नहीं वीडियो जी बड़ी पहली बार ये चीज़ तकी है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता सारे भैन भरा ठीक ठाक हो। सो मैं सोना मेज़बान चौधरी मंसूर जट जी नाज़रीन, अज अस मौजूद हाँ कनेली मलोट मठवाले। इत्थे एक लेतरी है, अज सुई लेतरी नहीं वीडियो दसा क्योंकि ये पुराना एक सकाफत है कश्मीर नहीं, पुरानी सकाफत है कश्मीर नहीं, क्योंकि पुराने जमाने लेतरियां होंगे सन। अज तुसें क्या वो वीडियो पेश कर रहे हैं। उम्मीद कर रहे हैं तुसें की वीडियो बहुत ही अच्छी लगसी, क्योंकि अक्सर साढ़े भैन भरा उन्हें लेतरियां इस सोच नहीं तकियां, क्योंकि तुसें की 2020 नहीं अस दसने अज लेतरी, क्योंकि पुराने जमाने लोग बड़ियां लेतरियां करने होने सन, वो जमाने हुण नहीं रहे। तो अज तुसें क्या कनेली ने मकाम पर अस आए तुसें अस वीडियो पेश कर तुसें क्या उम्मीद कर रहे हैं पसंद ऐसी जिन्हें भैन भरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल की सब्सक्राइब करे। तो ठीक है, वीडियो ना मिलने अगे पूरी वीडियो वॉच करे साड़ी, ठीक है। ऊपर
जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। और ठीक ठाक हो ठीक ठाक। जी? ये बस लेतरी कुछ नाम पर हुई रही है। काजी मोहम्मद लतीफ़ मरहूम ने नाम पर। अच्छा जी। वो लेतरी कराने होने सन उन्हें फोन दें कि दस आई आ उन्होंने फोत होए 5 साल हुई है। अच्छा जी नाज़रीन सुना तकने उस फोटो ना जिन्होंने ये नाम पर हुई रही है लेतरी सो उन्हें फोटो तकने उस ते इत्थे बड़ा सोहना सिस्टम किया गया था क्या? जी जी। ते रोटी पानी क्या सी थे? रोटी पानी बकरे ना गोश्त सी हलवा सी। अच्छा जी बड़ा सोहना सिस्टम है। हर साल ही सारा सिस्टम होना। ये सारा होना। ठीक है मेहरबानी जी शुक्रिया। ठीक है साहब। ठीक है। हेलो मासी कितने हैं ऊपर मेहरबानी
फाउंडेशन लाई होना ठीक है जनाब अदरी साहब भी इसलिए अदरी साहब की ननके ये भी नीचे जुड़े टोटा पूरा हो बराबर ही है देखो जुड़े अपनी ट्रीटमेंट भी इसलिए दे रही है ओ जियो फैसला ऑटो ले लिया जिया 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 डीजल साढ़े वासना गल नहीं है जी किया असां खादे पिज़्ज़े असां खादे बकरे देसी कुक्कड़ कपड़े कपड़े को क्या मजा आती खबायन क्या करा ना जी माशाल्लाह थोड़ा खासा कपड़ा सारे प्यारे भाई जनाब अदरीस आजम साहब सन नाल ने भी सन नाल आ जाए अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। और ठीक ठाक हो अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त, कैसा लगी था चीज़ बड़ा इंजॉय करी रहे हैं जी। बड़ी पहली बारी ये चीज़ तकी है। काफ़ी टाइम से सर्च मारी रहे थे कि कोई इस किस्म की जगह मिले असा की लेतरी वाली नहीं मिली रही थी। तुसा ना शुक्रिया है कि तुसा जनाब असा याद रखा इस मौके पर। मतलब तको सिस्टम तको असा भी ना नहीं की पहली बारी हाँ ही करी उस टाइम बड़ा सोहना सिस्टम है जैसे ही तक खुशी हुई है पहली सोहना सिस्टम तक है भी बिल्कुल असा भी पहली बारी सुनया तकिया है। पहले अपने बुजुर्गों को सुनी ना सब जेड़े दादा है बड़े जेड़े कि असा भी इस किस्म ने करने होने थे। लेकिन सारा डडियाल ही जिसमें पता है बंदे डडियाल दे इंग्लैंड चले गए इस चक्कर ही नहीं रहा। हूँ कहने उन्हें अपने वास्ते नीरा ने खाने वास्ते दे माला ना चक्कर ये नाल जे नमन साहब ने पता ही कौन सी होनी की लेदरी है ये मलू निके ना जाए इन्होंने उम्र ही नहीं ना जाए अरे लेतरी होनी के क्या क्या नहीं पता तो इन्हें की क्या पता। बकरी ज़बरदस्त है जी। बड़ा तकिया पुराना अपनी जड़ियाँ बुजुर्गों ने चीज़ तकी बड़ी खुशी हुई माशाल्लाह। याद रखने रही है जो मौके पर अगे भी थांगे। ठीक है इंशाल्लाह जरूर याद से रखसा। ठीक है बनाओ वीडियो। ठीक है सर नाल आ रहे जनाब अगे जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जिसका नाम क्या चौधरी लियाकत अली जी।
ਲਿਆ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਬਹੁਤ ਕਿ ਇਹ ਸਿਸਟਮ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਮਤਲਬ ਸਕਾਫਤ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਪਿਓ ਦਾਦੇ ਨਾਲ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਚੱਲਣਾ ਪਿਆ ਬਹੁਤ ਅਰਸੇ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਕੁਝ ਲੋਕ ਹੁਣ ਛੋੜ ਗਏ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਚੱਲਣੀ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਆਸਾਨੀ ਲੋਕ ਨਾ ਆਪਣੇ ਮਤਲਬ ਬਿਹਤਰੀਨ ਪੁਰਾਣਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦਾਦਾ ਪੜਦਾਦਾ ਇਹੀ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਰਹੇ ਸਾਰੇ। लोग कहने ज़माना बदल गया, ज़माना नहीं बदल गया, बंदे बदल गए। सो क्या समझने हो? बंदे बदली गए, ज़माना नहीं बदलिया, ज़माना तो वही चाहने ज़माना वो पुराना ही चलना, वही दे वही मतलब जरा चाहने बंदे खाली बदले हैं क्या? सारे खाली बंदे बदले, बंदे ने रस्म और रिवाज थोड़े बहुत बदली गए, बाकी ज़माना तो नहीं बदला जी। ज़माना बदला, एक दिन बारिश हुई है तो मैं जो तरताल आई है जो ज़माना बदली जरा तो ये कुछ हुआ ये बड़ी खुशी है, तकी दसा पहली बार तक आया सिस्टम लेतरी ला, ये बहुत बेहतरीन सिस्टम ये है इधर साढ़े इलाके च है, लेकिन इतना ज़्यादा हूँ नहीं रहा। पहले तो ਜਿਹੜਾ ਜਣਾ ਇੱਕ ਕਾਕ ਕੱਪੜਾ ਜਾਣਾ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਪੂਰਾ ਮਿਆਇਆ ਜਿਹੜੇ ਜਣੇ ਮੈਂ ਭਾਈ ਅੱਜ ਫਾਜ਼ਲ ਹੋਣ ਇਹ ਮਹੀਨਾ ਪੂਰਾ ਜਾਣਾ ਇਹ ਮਿੱਥੀ ਹੋਣੇ ਸਨ ਪੂਰਾ ਮਹੀਨਾ ਇਹ ਘਰ ਆਪਣਾ ਛੋੜ ਕੇ ਤਾਂ ਚਲੀ तो ये बहुत था कितने बंदे लगे हैं जो लेतरी साग नहीं रहे ना? ये हूँ काफ़ी तादाद जिन्होंने गिनती तो नहीं की थी काफ़ी आप 35-36 तो है तो ये कुछ लेतरी है उन्होंने ना क्या ये जायद वायद उन्होंने लेतरी है इस जगह ना क्या मठाला एक मलोट मठाला अच्छा मलोट मठाला जी। ठीक है नाज़रीन सुना गया नाल मिलने हैं। जी नाज़रीन तुसां ये वीडियो पूरी तक है लेतरी नहीं उम्मीद करने तुसें ये वीडियो पसंद आई तुम तक उसी पुराने ज़माने जिस तरह ये लेतरियां होनी तुम तक सकने हो तो ऐसा हूँ सगों इजाज़त गिनसा अगर ज़िंदगी वहाँ कि जल्दी की न्यू वीडियो मुलाकात करसा ठीक है। अल्लाह हाफिज़ तो नाल थोड़ी वीडियो नाल तक ही गिनो।